हाय गाइस, मैं उदेव सिंह और आज आपके सामने नया टॉपिक लेकर के आया हूँ जो कि हम सिविल इंजीनियर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप फ्रेशर हो या फिर परसुइंग हो तो ये टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कई इंटरव्यू में बैठते हो आप तो आपको कई बार इस क्वेश्चंस का फेस करना पड़ता है कि सीमेंट के टेस्ट के बारे में बताओ। इस टॉपिक के बारे में कई बार आपको फेस करना पड़ सकता है इंटरव्यू में, ठीक है। तो ध्यान से सुने, ध्यान से समझे और हो सके तो नोट डाउन करके पढ़ें, ठीक। चलिए बात करते हैं क्या है आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है टेस्ट ऑन सीमेंट एट कंस्ट्रक्शन साइट। मतलब कि सीमेंट का साइट पे कौन कौन से टेस्ट हम ले सकते हैं, कंडक्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं डीप में। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो कि बहुत सारे टाइप के टेस्ट हैं, ठीक। उसको मैंने मेंशन किया हुआ, जैसे कि कलर टेस्ट, प्रेजेंस ऑफ लम्स टेस्ट, एडल्ट्रेशन टेस्ट, टेम्परेचर टेस्ट, फ्लोट टेस्ट, सेटिंग टेस्ट, डेट ऑफ पैकिंग टेस्ट, ठीक। ये सारे टेस्ट है और आज मैं इसी के बारे में बात करने वाला हूँ कि आप इसको किस तरह से कंडक्ट कर सकते हैं मैनुअली एट साइट, कंस्ट्रक्शन साइट। वहाँ पर कोई मशीन तो होता नहीं है, जो कि हम कई सारे मशीन्स होते हैं जिसको हम क्यूब बना के स्ट्रेंथ चेक करते हैं, ठीक है। उस टाइप के कोई मशीन तो अवेलेबल होता नहीं है साइट पे, तो हमें मैनुअली हम टेस्ट कर सकते हैं कि सीमेंट सही है या फिर बेकार हो चुका है, यूज़ करने लायक है या नहीं है। चलिए बात करते हैं। जैसे पहला टेस्ट आप देख रहे हो, कलर टेस्ट ऑफ सीमेंट, ठीक। ये क्या कह रहा है? द कलर ऑफ सीमेंट शुड बी यूनिफॉर्म, इट शुड बी ग्रे कलर विद अ लाइट ग्रीनिश शेड, ठीक। इसका मतलब है कि सीमेंट का कलर एक जैसा होना चाहिए। जैसे मान लो कि हमने सीमेंट ले लिया, एक बैग सीमेंट ले लिया, उसको खोलते हैं तो सारे जो उसमें कलर होने चाहिए यूनिफॉर्म होने चाहिए, एक जैसे कलर होने चाहिए, ठीक। और नेक्स्ट कह रहा है कि इट शुड बी ग्रे कलर, मतलब इसका कलर जो है ग्रे होना चाहिए विद लाइट ग्रीनिश शेड, मतलब हल्का सा लाइट ग्रीनिश शेड होनी चाहिए उसमें, ठीक। अगर ये कलर ग्रे कलर नहीं मिलता है तो सीमेंट बेकार हो चुका है, ठीक। नेक्स्ट बात करते हैं प्रेजेंस ऑफ लम्स, ठीक। द सीमेंट शुड बी फ्री फ्रॉम एनी हार्ड लम्स। कह रहा है कि सीमेंट शुड बी फ्री फ्रॉम एनी हार्ड लम्स, मतलब सीमेंट में कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए। चलिए लम्स कैसे फॉर्म होता है उसके बारे में जानते हैं। सच लम्स आर फॉर्म बाय एब्जॉर्प्शन ऑफ मॉइस्चर फ्रॉम द एटमॉस्फेयर। जो लम्स होता है ना सीमेंट बैग में, कैसे फॉर्म होता है? जब सीमेंट बाहर से वाटर को या फिर मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है एटमॉस्फेयर से, तो लम्स बनने शुरू बनते हैं सीमेंट पे। एनी बैग ऑफ सीमेंट कंटेनिंग सच लम्स शुड बी रिजेक्टेड। मतलब कोई भी सीमेंट बैग है जिसमें अगर आप बैग को खोलते हो उसमें लम्स, गिट्टी टाइप के छोटे छोटे गोला नजर आते हैं, तो वो सीमेंट यूजफुल नहीं है, ठीक। थर्ड बात करते हैं टेम्परेचर ऑफ टेस्ट, टेम्परेचर ऑफ सीमेंट, ठीक। टेम्परेचर टेस्ट ऑफ सीमेंट, ठीक। इसके बारे में बात करते हैं। कह रहा है इफ हैंड इज इंसर्टेड इन अ बैग ऑफ सीमेंट और हीप ऑफ सीमेंट, इट शुड फील कूल एंड नॉट वार्म। इसका मतलब है कि हमने बैग को खोला सीमेंट को और हाथ डाला सीमेंट में, ठीक। जब हमने हैंड को इंसर्ट करते हैं सीमेंट में तो हमें कूल फील होना चाहिए, कूल, नॉट वार्म और हॉट। हमें हॉट नहीं फील होना चाहिए, हमें कूल फील होना चाहिए कि हमने हाथ डाला, और कूल सीमेंट क्या होना चाहिए? कूल होना चाहिए, ठीक है। अगर कूल है तो सीमेंट सही है, अदरवाइज सीमेंट रिजेक्टेड, ओके, वो यूज़ करने लायक नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं सीमेंट एडल्ट्रेशन टेस्ट, ठीक। इसके बारे में बात करते हैं क्या होता है। ये टेस्ट कहता है द सीमेंट शुड फील स्मूथ व्हेन टच्ड और रब्ड इन बिटवीन फिंगर्स, ठीक। कह रहा है जब सीमेंट को हम दो फिंगर्स के बीच में रब करते हैं या फिर रगड़ते हैं, सीमेंट को थोड़ा सीमेंट ले लो आप और हाथ दो उंगली के बीच में रगड़ो, अगर आपको स्मूथ फील हो रहा है देन सीमेंट सही है। अगर रफ फील होता है तो सीमेंट बेकार हो चुका है, मतलब उसमें सीमेंट में डस्ट होगा या फिर सैंड होगा या फिर मड हो सकता है, सॉइल हो सकती है, ठीक है। मतलब सीमेंट भी बेकार है, इसको आप यूज़ नहीं कर सकते, ठीक। नेक्स्ट क्या है फ्लोट टेस्ट। ये क्या कहता है? इफ अ स्मॉल क्वांटिटी ऑफ सीमेंट इज थ्रोन इन अ बकेट ऑफ वाटर, थोड़ा सा सीमेंट लीजिए आप साइड पे और उसे एक बाल्टी पानी में डाल दीजिए, ठीक। द पार्टिकल्स शुड फ्लोट फॉर सम टाइम बिफोर इट सिंक्स। इसका मतलब यह है कि पार्टिकल, जो सीमेंट के पार्टिकल होते हैं, सरफेस, वाटर के सरफेस पे बने रहना चाहिए, तैरना चाहिए सिंक होने से पहले, मतलब डूबने से पहले वो कुछ समय तैरना चाहिए, अदरवाइज वो रिजेक्टेड है, ठीक। सिक्स बात करते हैं, सिक्स वाला नंबर सेटिंग टेस्ट। सेटिंग टेस्ट क्या होता है? अ थिक पेस्ट ऑफ सीमेंट विथ वाटर इज मेड ऑन अ पीस ऑफ ग्लास प्लेट। क्या कह रहा है? हमने एक ठीक, मतलब एक मोटा सा पेस्ट तैयार कर लेते हैं वाटर के साथ बना के सीमेंट का, और उसे एक ग्लास प्लेट में रखते हैं, फिर उसे 24 आवर के लिए वाटर में डाल देते हैं। अगर वो सेट हो जाता है तो सीमेंट सही है, अदरवाइज अगर उसमें कुछ क्रैक्स फॉर्म होता है तो सीमेंट बेकार है। समझ गए आप? ओके। नेक्स्ट बात करते हैं डेट ऑफ पैकिंग। ये तो आप मोस्ट ऑफ द टाइम आपने सुना होगा कि सीमेंट की कुछ डेट होती है, कुछ एज होती है,
जो सीमेंट आज मैन्युफैक्चर हुआ है उसका लिखा होता है कि आज से इतने दिन के अंदर सीमेंट यूज़ होना चाहिए, अदरवाइज से ख़राब हो जाएगा। आपने मेडिसिन में भी पढ़ा होगा, आपने कई सारे ग्रोसेस लेते हैं उसमें भी लिखा होगा कि आज मैन्युफैक्चरिंग डेट से 1 ईयर के लिए गारंटी, 1 ईयर के लिए यूज़फुल है। जैसे इसमें सीमेंट लिखा है, स्ट्रेंथ ऑफ सीमेंट रिड्यूसेस विद टाइम। हर किसी का स्ट्रेंथ या फिर न्यूट्रिशन कुछ भी हो, उसकी ताकत समय के साथ घटता है, मतलब विद टाइम रिड्यूस हो जाता है, ठीक। सो सीमेंट के साथ भी कुछ ऐसा ही है। सो इट इज़ इंपॉर्टेंट टू चेक द मैन्युफैक्चरिंग डेट ऑफ सीमेंट। सो हमें सीमेंट का भी मैन्युफैक्चरिंग डेट चेक करना चाहिए, जैसे हम अदर सामान का चेक करते हैं। जैसे आप दुकान पर जाते हो तो कोई सामान लेते हो तो आप मैन्युफैक्चरिंग डेट से चेक करते हो, वैसे सीमेंट का भी चेक करना चाहिए। जनरली द सीमेंट शुड बी यूज फॉर 90 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग। कह रहा है कि सीमेंट का आज मैन्युफैक्चर होता है तो विद इन 90 डेज के अंदर सीमेंट यूज हो जाना चाहिए, अदरवाइज सीमेंट खराब हो जाता है। उसकी स्ट्रेंथ ने 30% ही रह जाती है, 20% ही रह जाएगी। 70 to 80% सीमेंट की स्ट्रेंथ जा चुकी होती है, ठीक है। आज का टॉपिक मैं होप करता हूँ, मैं मानता हूँ कि आज आपको समझ में आया होगा, ठीक है। बहुत अच्छे समझ में आया होगा। मैंने थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। कोशिश करो कि आप भी सीखो, समझो और ये याद कर लो कौन कौन से टेस्ट होते हैं और लोगों के साथ शेयर करो। अगर आप परसुइंग हो तो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, अगर आप साइट इंजीनियर हो तो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट, अगर आप फ्रेशर हो तो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसे शेयर करो, सब्सक्राइब करना मत भूलो दोस्तों, और मेरे साथ बने रहिए। मैं ऐसे नए नए वीडियोस लेकर के आऊँगा जो कि हमारे हम इंजीनियर्स हैं तो हमारे लिए यूज़फुल है, आपके लिए यूज़फुल है, आपके साथियों के लिए यूज़फुल है। सो प्लीज़ मेरे साथ बने रहिए और थैंक यू फॉर वॉचिंग। सब्सक्राइब करना मत भूलना। ओके बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।